दर्द हो रहा है? गंदे नहीं, नहीं प्लीज दो। नहीं। अरे प्लीज दो, बहुत गंदे है ये। भूतनाथ, फिर चला। देखो तुम्हारी वजह से मैं लेट हो गया। मंकू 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 ए भाई साहब, मंकू कौन सी क्लास में? मंकू मंकू ये भूतनाथ किधर है? मंकू बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कि शेर शिकार कैसे करता है। सबसे पहले शेर अपने शिकार को देखकर खुश हो जाता है और अपनी पूंछ हिलाता है। मालूम है? शेर अपने शिकार की तरफ धीरे धीरे आगे बढ़ता है। बढ़ रहा है सर। उसके बाद वो जंप करता है। गया सर। हाँ, गया। गया का शिकार पे। मंकू What is this? रोज एक ही टिफिन। शहर में नहीं आते? सैंडविच के अलावा और कुछ नहीं ला सकते? एंजल। करेक्ट बंकू। अब बंकू बेटा, अब एंजल की स्पेलिंग बताओ। ANGEL। वेरी गुड। ANG। बंकू, कहाँ थे तुम? तुम कहाँ चले गए थे? अरे इतना बड़ा स्कूल, इतने सारे बच्चे, सबने एक जैसा यूनिफॉर्म पहना हुआ है, बड़ा मुश्किल हो जाता है। और ये जो तुम्हारा प्रिंसिपल है ना, ये तो बड़ा प्रिंसिपल सर? ये बच्चों का टिफिन खाता है। चलो वो देख लेंगे तो हमारा टिफिन भी खा जाएंगे। ठहर, देखेंगे तब ना। बैंक। अरे किधर गए? ALWAYS always. Good morning sir. गुड मॉर्निंग सर। आप अभी बाहर थे? नो सर। आप झूठ बोलते हैं। नहीं सर, ये तो यही था। टिफिन निकालो। टिफिन? निकालो। आज इसमें क्या है? सैंडविच? शायद सैंडविच है। शायद नहीं, सोच के बोलो क्या है। नहीं, कटलेट है। नहीं कटलेट है। कटलेट है। नहीं, सैंडविच है। नहीं सैंडविच है। सैंडविच है, कटलेट। सैंडविच है। बच गए। लेकिन मम्मी ने तो कटलेट रखा था। लेकिन मम्मी तो कटलेट भेजा था। सर कटलेट है। नहीं, इसके अंदर सैंडविच। आगे देखेंगे। सर आप इधर हैं? सर चलिए, वो स्पोर्ट्स डे अनाउंस करने का टाइम हो गया है। ये कौन सा चैनल है? एक सेकंड सर। ABCD FG
EIOU। इधर तो सब कुछ बराबर है रानी, उधर क्या हो गए थे? Ego baga goglele. Gel Mama de. Go public. Go public. Dada. Take go back di kalau bergila. Terus. Ya ulang. साइकिल रेस और मुकाबला है चैंपियन जोजो और चैलेंजर बंकू में। सर मेरा बेटा है सर। ओके मैम मेरा बेटा है। जोजो मेरा बेटा है। क्या हुआ, आज तुम्हारा एंजल नहीं आया? कोई बात नहीं, नेक्स्ट रेस में ट्राई कर लेना। साढ़े 4 फीट सर। The winner is Jojo. ये जोजो फिर से फर्स्ट आ गया मेरा बेटा। पढ़ाई में भी फर्स्ट आता है, स्पोर्ट्स में भी फर्स्ट आता है। And now the most eagerly awaited hurdle race. हर्डल रेस जीतने वाले बच्चों को मिलेगी A1 साइकिल। देखना सर, मेरा जोजो ये A1 साइकिल जरूर जीतेगा। हाँ। भूतनाथ, देखो ना मैं सब रेस हार रहा हूँ। हाँ तो और तेज दौड़ो जाके। नहीं, तुम कुछ मैजिक करो, जोजो को हरा दो। नहीं, स्पोर्ट्स में चीटिंग नहीं होती, तुम बस तेज दौड़ो जाके। Come on. देखो ना वहाँ पर कितने सारे हर्डल्स है, मैं नहीं दौड़ूंगा। ए बंकू, तुमने कभी चींटी को देखा है? चींटी? हाँ चींटी। अगर चलती हुई चींटी के सामने तुम एक हर्डल रख दो तो क्या करती हो? घूम के चली जाती है। बिल्कुल सही। वहां से निकलने के बाद फिर अगर एक हर्डल रख दो तो क्या करती है? फिर घूम के चली जाती है। That's it. जब एक छोटी सी चींटी नहीं हार मानती तो मेरा बंकू जो कि इतना बड़ा है वो कैसे हार मान सकता है? ये हर्डल रेस तुम्हें जीतोगे, लेकिन अपनी मेहनत से। जिंदगी में कोई मैजिक नहीं होता, सिर्फ मेहनत होती है, मेहनत। ओके, चलो जाओ जाओ जाके ये हर्डल रेस जीत के आओ। कम ऑन। अरे ये तो बहुत गहरा है। हाँ सच में ये तो बहुत गहरा है। तभी तो मालूम पड़ेगा उसके पास एंजल है कि नहीं। एक साइकिल क्या मिल गई, बहुत चैंपियन बन रहा है। चलो जल्दी करो, हाँ, पूरा चलो, ढको। चलो। बंकू को कुआं दिखना नहीं चाहिए। जोजो अरे ये तो गिर गया। राहुल, सोनू,
मेरी हेल्प करो। मेरे को छोड़ के कहाँ जा रहे हो? राहुल, सोनू, जोजो, अरे मुझे निकालो, मुझे कहाँ छोड़ के जा रहे हो? लेके जोजो तू है कहाँ? बंकू, या कुएं में, या कुएं के अंदर। अरे तू यहाँ पर क्या कर रहा है? मैं गिर गया। अब तू निकलेगा कैसे? अच्छा ठीक, तेरी मम्मी को बुलाता हूँ। नहीं नहीं, मम्मी मुझे मारेगी। तो फिर तुम निकलोगे कैसे? तेरे एंजल को बोलना मेरी हेल्प करने आए। लेकिन वो तो घर पे होगा। तू भी ना जोजो, देख के चिल्ला चाहिए ना। बंकू, एक बात बोलूं, तू गुस्सा तो नहीं होगा ना? एक्चुअली ना, मैं यहाँ तुम्हें गिराने वाला था ताकि हमें पता चले कि तुम्हारे पास एंजल है या नहीं। अच्छा, तो यही पड़ा रहे। अरे बंकू सुनना प्लीज। क्या हुआ बंकू? तुम्हारा दोस्त अंदर गिर गया? वो मेरा दोस्त नहीं है। पहले वो मुझे गिराने वाला था, खुद गिर गया। अच्छा हुआ। नहीं नहीं बंकू, ऐसा नहीं बोलते, वो तुम्हारा दोस्त है। बंकू सॉरी, मुझे बाहर। देखो तुम्हारा दोस्त सॉरी बोल रहा है, उसे माफ कर दो। बंकू, माफ करना सीखो। तुम जब शैतानी करते हो, मम्मी कैसे तुम्हें माफ कर देती? करती है कि नहीं? तो तुम इसे भी माफ कर दो। अच्छा, जब तुमने जोजो से पहली बार दोस्ती की थी, क्या किया था तुमने? हैंडशेक किया था, हाथ बढ़ाया था। हाथ बढ़ाया था ना, तो जाओ जाके हाथ बढ़ाओ। इधर आओ। क्या हुआ? ये देखो भूता, देखो कितना कह रहा है। मेरा हाथ नहीं पहुंचेगा। पहुंचेगा, तुम हाथ बढ़ाओ। नहीं पहुंचेगा। बढ़ाओ बढ़ाओ, जाएगा। बंकू, हाथ क्या दिखा रहा है? रस्सी लेके आना, तेरा हाथ थोड़ी ना आएगा इधर तक। हाथ दे, हाथ तो दे। बंकू, ये क्या कर रहा है? पीछे ला, पीछे। डर मत, हाथ दे। डर मत, आजा। ये कैसे किया तुमने? अब मानता है ना मेरे पास एंजल है, लेकिन तुम किसी को बताना मत। गुड सर, खबर पक्की है, बंकू के पास सच्ची का एंजल है, लेकिन किसी को बताना मत सर। क्या? हम बहुत शरारती लड़के देखे, लेकिन इसका जैसे स्टोरी टेलर नहीं देखे। आप जानते हैं सारा स्कूल आजकल क्या पढ़ते हैं? बंकू और एंजल के कहानियां। देखिए मिस्टर शर्मा, आपको अपने बच्चे को बिगाड़ना तो बिगाड़िए, लेकिन दूसरे बच्चों का रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारे ऊपर है। ये आखिरी वार्निंग है, वरना आप अपने बेटे को किसी दूसरे स्कूल में डालिए। क्या जरूरत है झूठी कहानी सुनाने की? झूठी नहीं, सच्ची। क्या सच्ची? कभी एंजल देखा है? अच्छा, एंजल देखा है, फिर तो भूत भी देखा होगा। नहीं, भूत तो होते ही नहीं है, आपने तो कहा था। एंजल भी नहीं होते हैं। होते हैं। ये किसको इशारे कर रहे हो तुम? एंजल को। ये क्या है? कहाँ है एंजल? यहाँ। हाँ? एंजल आओ ना। बंकू, ये क्या नाटक लगा रखा है? प्लीज अभी आओ। एंजल आओ ना, मम्मी बात नहीं सुन रही। बंकू, मेरी बात सुनो। मैं एंजल से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आपके सामने आने के लिए। Stop this nonsense at once, बंकू। जाओ अपने कमरे में, बहुत मजाक हो गया। ऐसे कोई बच्चे को मारता है क्या? वो जो तारा है ना, मेरे दादाजी हैं। वो मुझे छोड़कर चले गए। कहाँ छोड़कर चले गए? देख तो रहे हैं तुम्हें। बहुत याद करते हैं तुम्हारे दादाजी, बहुत प्यार करते हैं तुमसे। हाँ? हाँ। भूतनाथ, जब तुम नहीं थे ना, तो मैं दादाजी को बहुत मिस करता था। और जब तुम मुझसे बात नहीं कर रहे थे तो मैं भी तुम्हें बहुत। लेकिन तुम मुझे दादाजी की तरह छोड़ के तो नहीं जाओगे ना?
नहीं, कभी नहीं। तुम तो मेरे सब कुछ हो ना, तुम्हें कैसे छोड़ सकता हूं? फिर कल तुम फैंसी ड्रेस में जरूर आना, तुम्हारे लिए एक सरप्राइज है। सरप्राइज? क्या सरप्राइज? तुमने कटोरी छुपाई थी ना? तुम आइसक्रीम चोरी करने आए हो? अच्छा, तो तुम एंथनी हो जिसको मम्मी ने मारा था। मैं भूत हूँ। भूत होते ही नहीं है, मम्मी ने बताया था एंजल होते हैं। अच्छा, तो तुम एंजल हो। कहा ना मैं भूत हूँ? कहा ना भूत नहीं होता। अंजलि, ये तो कैलाशनाथ अंकल जैसे कपड़े पहन के आया है। कौन कैलाशनाथ अंकल? वही जिनके घर पे तुम रहती हो, वही जिनके भूत बनने के किस्से बड़े फेमस है।